मेरा नाम आशीष कटियार है। एज 31 ईयर्स। मैं डॉक्टर सुमित मलिक के पास अपना स्नोरिंग प्रॉब्लम लेके आया था और खराटे और थोड़ा उसमें नाक की हड्डी तो फूली हुई निकली हुई थी और गोश्त भी थोड़ा बाहर निकला हुआ था और मेरा ऑपरेशन प्राइमरी हॉस्पिटल में डॉक्टर सुमित मलिक ने किया। ऑपरेशन के बाद आपको कैसा लगता है अब? ऑपरेशन के बाद मेरी स्नोरिंग प्रॉब्लम लगभग चली गई है और मैं ब्रीथिंग भी बहुत अच्छी महसूस कर रहा हूँ। तो ओवरऑल आप ऑपरेशन से पहले और ऑपरेशन के बाद आपको लगता है कि आपकी जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो अच्छी हो गई, बहुत इम्प्रूव हो गई है? ऑपरेशन के बाद क्वालिटी ऑफ लाइफ इम्प्रूव हुई है। थैंक यू।